we are going to start the second story, which comes under the title of The Lost Spring, the story of untold childhood. Okay, so it is written by Annie Jungs. She was born in 1964 in Rourkela, India. She completed her studies in Hyderabad and United States of America. Both of her parents were writer, and she started her writing career in India. She was an editor, a columnist in the major newspapers of India and abroad. And The Lost Spring is one of her famous story, in which in these stories, what she did, she told about the interaction with children from deprived backgrounds. She described their poor condition and life in an interesting manner. The story touches the reader and is thought-provoking. So, इस story में Anne Jungs जो है, इन्होंने हमें story किस चीज़ के बारे में बताई है कि इनका जो interaction हुआ deprived background के children के साथ. Deprived background वो होता है जो इनके पास कोई भी फैसिलिटीज़ नहीं होती, जो काफ़ी पुअर होते हैं, जो बस अपनी मीन्स ऑफ लिविंग चलाने के लिए, अपना सर्वाइवल चलाने के लिए बस कुछ कुछ काम कर रहे होते हैं. तो वो उन डिप्राइव्ड बैकग्राउंड के चिल्ड्रन के साथ उसका जो इंट्रैक्शन हुआ, वो उन्होंने उसने इन दोनों स्टोरीज में बताया है. इन द प्रीवियस स्टोरी अबाउट साहिब आलम, आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन यू. वील स्टार्ट रीडिंग द सेकेंड स्टोरी. सो आई विल रीड the story paragraph wise, and then I will explain you that paragraph. Okay, so let's start. The story name is I Want to Drive a Car. Okay, let's read. Mukesh insisted on being his own master. I will be a motor mechanic, he announces. So a writer met a boy named Mukesh who aspired to become a motor mechanic. So एक जो राइटर थी वो एक लड़के से मिली जिसका नाम मुकेश था, और वो ड्रीम्स देखता था कि वो खुद का मोटर मैकेनिक बनेगा, वो ओन मास्टर होगा, अपना खुद का बॉस होगा, और वो एक दिन मोटर मैकेनिक बनेगा. लेट्स रीड द नेक्स्ट लाइन. डू यू नो अबाउट कार्स, आई आस्क्ड. सो शी आस्क्ड हिम इफ ही न्यू एनीथिंग अबाउट कार्स. सो लेट्स सी व्हाट ही सेड. I will learn to drive a car, he answers, looking straight into my eyes. His dreams looms like a mirage amidst the dust of street. So looms like a mirage means it will be true in the future, but actually it will not be so. So aise koi dreams jo usse lag raha hai कि वो फ्यूचर में ट्रू होंगी, पर वो ऐसा सच में नहीं हो सकता उसके साथ. एडमिस्ट मीन्स इन द मिडल ऑफ द डस्ट ऑफ स्ट्रीट्स दैट फिल हिज टाउन फिरोजाबाद, फेमस फॉर इट्स बैंगल्स. एवरी अदर फैमिली इन फिरोजाबाद इज एंगेज्ड इन मेकिंग बैंगल्स. इट इज द सेंटर ऑफ इंडियाज ग्लास ब्लोइंग इंडस्ट्री. ग्लास ब्लोइंग मीन्स इंडस्ट्री रिलेटेड टू मेकिंग ग्लास, where families have spent generation working around furnace. Furnace matlab a closed room or container where heat is produced. So bahut sari jo families the unhone apni generation spend kar di thi ac closed room mein, jahan pe heat produce hoti hai wahan pe ye sab banane mein, welding glass, making bangles for all the women in the land it seems. So welding matlab kya hota hai, the process of joining metals or glass pieces by heating them. So ये जो story है, it is about फिरोजाबाद. फिरोजाबाद में ये जो लड़का है मुकेश रहता था, तो ये जो फिरोजाबाद है वो बहुत famous है बैंगल making में. बहुत सारी factory, glass blowing industries है वहाँ पर. glass blowing industries are those industries which are related to glass, making glass, and बहुत सारे families की generation स्पेंड हो गई उसी फर्नेस, उसी रूम में जहाँ पे हीट प्रोड्यूस होती है. वो लोग वेल्डिंग करते हैं. वेल्डिंग मतलब क्या होता है, दो मेटल्स को साथ में जोड़ने को, हीट प्रोड्यूस करके जोड़ने को वेल्डिंग बोलते हैं. ओके, सो लेट्स सी व्हाट दिस पैराग्राफ मीन्स. सो द बॉय वॉज वेरी कॉन्फिडेंट एंड रिप्लाइड दैट ही वुड लर्न टू ड्राइव अ कार.
When the writer asked him कि तुम्हें कार्स के बारे में कुछ पता है, तुम कुछ जानते हो कार्स के बारे में, टू दैट जो लड़का है जो मुकेश, उसने कॉन्फिडेंटली बहुत रिप्लाई किया कि मैं सीख लूँगा कार के बारे में, इतना आई एम वेरी कॉन्फिडेंट दैट आई विल बी अ मोटर मैकेनिक इन माई फ्यूचर. सो हिज ड्रीम्स वॉज फार अवे फ्रॉम रियालिटी एंड दी ऑल दो द बॉय वॉज कॉन्फिडेंट, ही वॉज कॉन्फिडेंट इनफ कि वो ऐसा करूँ ज़रूर करेगा, बट उसकी जो ड्रीम्स थी वो बहुत दूर थी उससे, रियालिटी से बहुत दूर थी. ही वुड सकम टू द सोसाइटियल प्रेशर. सो सकम मतलब दब जाना, बिल्कुल सप्रेस हो जाना, ये जितना भी सोसाइटियल प्रेशर है उसके ऊपर. ओके, ही लिव्ड इन फिरोज़ाबाद विच वॉज फेमस फॉर ग्लास बैंगल्स. सो वो फिरोज़ाबाद का रहने वाला था जो ग्लास बैंगल्स के लिए फेमस हुआ करता है शहर. Writer felt that the boy's dream would not materialize and gradually get influenced by the dusty streets of Firozabad. So, writer क्या feel करती है? Writer ये feel करती है कि जो इसकी जो boy की dream है वो बहुत जल्दी बस materialized हो जाएंगी, बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएंगी, और धीरे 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 करके जो ये dusty streets हैं फिरोज़ाबाद की उससे influence हो जाएंगी. Okay, so Mukesh would do with the passage of time. She tells us that Firozabad was the main town of India for the glass blowing industry. So, क्या बताती है यहाँ पे राइटर कि जो फिरोज़ाबाद है वो बहुत मेन टाउन है इंडिया का, जहाँ पे ग्लास ब्लोइंग इंडस्ट्रीज है बहुत सारी, एंड फैमिलीज हैज़ बीन इन्वॉल्व्ड इन वर्किंग एट फर्नेंसेस वेल्डिंग ग्लास एंड मेकिंग बैंगल्स फॉर जनरेशंस. और बहुत सारी जो जनरेशंस के लिए जो ये जो फैमिलीज हैं उन्होंने सारी जनरेशंस लगा दी इस लैंड की, जितनी भी औरतें हैं इस वर्ल्ड की उनके लिए बैंगल्स बनाने में. ओके, सो लेट्स रीड द नेक्स्ट पैराग्राफ. मुकेश फैमिली इज अमंग देम, नन ऑफ देम नो दैट इट इज़ इलीगल फॉर चिल्ड्रन लाइक हिम टू वर्क इन द ग्लास फर्नेंस विद हाई टेम्परेचर्स इन डिंगी सेल्स. डिंगी मीन्स वेरी डार्क डिम विदाउट एयर एंड लाइट that the law if enforced could get him and all those 20,000 children out of the hot furnace where they slog their daylight hours. Slog means work hard, often losing the brightness of their eyes, and daylight hours means hours of the day where there is sunlight, and brightness of their eyes means refers to the power to see, power of sight. So this paragraph means as you all know that what is the age for child labor. So child labor, according to the law, child labor is allowed, but 14 years ke se niche jo bacche hote hain wo aisi factories mein ऐसी डेंजरस चीज़ें, कोई हजार्डस चीज़ों के साथ काम नहीं कर सकते, टेम्परेचर के साथ, ग्लास के साथ. दे कॉन्ट वर्क इफ दे आर बिलो 14. सो दिस इज़ इलीगल इन इंडिया. सो जो मुकेश फैमिली की जो फैमिली थी दैट वॉज ऑल्सो इन्वॉल्व इन दिस प्रोफेशन ऑफ ग्लास बैंगल्स मेकिंग. सो दे वर नॉट अवेयर ऑफ द लॉ, दे वर नॉट अवेयर कि लॉ क्या है, एंड डिड नॉट नो कि अनलॉफुल टू फोर्स चिल्ड्रन टू वर्क इन द ग्लास फर्नेंस. तो ये ग्लास क्योंकि डेंजरस चीज़ है तो यहाँ पर चिल्ड्रन काम नहीं कर सकते हैं यहाँ पर. सो द वर्क प्लेसेस वर हॉट डार्क क्लोज रूम विदाउट वेंटिलेशन. जो जहाँ पर ये जो बनती है ग्लास आस, ये बहुत ही गर्म होते हैं क्योंकि उनको जोड़ना होता है मेटल्स और ग्लास को, और ये बहुत ही डार्क रूम होते हैं, कोई भी वेंटिलेशन, कोई भी हवा पानी आने की कोई जगह नहीं होती है. सो द राइटर फेल दैट इफ़ द लॉ वुड कम इन टू फोर्स इट वुड रेस्क्यू ऑलमोस्ट 20,000 चिल्ड्रन. और अगर ये लॉ एनफोर्स हो गया तो यहाँ के जितने भी 20,000 चिल्ड्रन हैं उनको बचा लेंगे फ्रॉम द इन ह्यूमेन प्लेसेज वेयर दे वर फोर्स टू वर्क हार्ड ड्यूरिंग द डे टाइम. दे ऑफन एंडेड अप लूजिंग देयर आई साइड ऑल्सो. सो ये इतने छोटे होते हैं, इतने सेंसिटिव होती हैं इन सबकी स्किन, इन सबके ऑर्गेन्स बच्चों के, कि ये इवन इन सब की वजह से अपनी आई साइड भी लूज़ कर सकते हैं. सो इट इज़ नॉट वेरी सेफ टू वर्क हेयर. ओके, सो लेट्स रीड द नेक्स्ट पैराग्राफ. मुकेश आईज बीम एज ही वॉलंटियर्स टू टेक मी होम विच ही प्राउडली सेज इज बीइंग रिबिल्ट. बीम मतलब शाइन ब्राइटली. ही टॉक डाउन स्टिंकिंग लेन्स चोक्ड
with garbage, past homes that remain hovel. Hovel means slum, and choked means block. And what is the meaning of stinking? He walked down stinking. Stinking means bad smell. Lanes choked. Choked means blocked with garbage. Past homes that remain hovel. Hovel means slums with crumbling walls. Crumbling means falling down. Wobbly doors. Wobbly means unsteady. No windows. Crowded with families of humans and animals coexisting in a primeval state. Primeval matlab prehistoric state. He stops at the door of one such house, bangs a wobbly iron door means matlab unsteady iron door jo theek se laga nahi hai, bas kaam chalane wala bas laga hua hai, warna ye abhi gir jayega, aisa bahut weak, with his foot and pushes it open. Okay, so it has lots of difficult meaning, word meaning, so I want you to learn this and just read this carefully. Okay, so this paragraph means Mukesh was very happy as he took the writer to his home. So Mukesh bahut khush tha kyunki apne jo writer the wo apne ghar le gaya unko. He felt proud as he informed her that it was being renovated. So he was very proud ki jo uska ghar hai wo abhi renovate hua, fir se uska sab kuch बना है, अभी सब कुछ ठीक हुआ है उसके घर में. ओके, सो ही वॉक डाउन स्ट्रीट वेयर फुल ऑफ गार्बेज एंड गेव फाउल स्मेल. सो जहाँ उसका घर था उसके रास्ते में एक स्ट्रीट थी जहाँ से उन्हें गुजरना था, जहाँ पे बहुत सारा गार्बेज पड़ा हुआ था और बहुत गंदी स्मेल आ रही थी उस गार्बेज की. द स्ट्रीट्स वर लाइंड विद स्लम्ड. तो जो स्ट्रीट्स थी सब लाइन से स्लम्स थे, बस्तियाँ सब बसी हुई थी, विच वर अनस्टडी. The walls were falling apart. Walls इतनी weak थी कि सब इधर उधर गिरे जा रही थी, बहुत ही weak था. The doors were unsteady. Doors बहुत ही नाजुक से थे कि अभी थोड़ा सा बस ज़ोर से मारा कि गिर गए, इतने नाजुक इतने unsteady थे. There were no windows and were full of families where people live along with animals. So कोई window नहीं थी घर में और वहाँ पर जितने भी बहुत सारे लोग रहते थे एक ही साथ with animals और. They reminded the writer of prehistoric man who lived just like animals. So, जो writer है वो सोचने लगा about prehistoric. ये जो history चल रही है उससे पहले के जो man के साथ जो animals की तरह रहते थे. Okay, Mukesh stopped in front of such door, hit it hard with his foot and pushed it open. और जल्दी से उसने ज़ोर से उसको मारा और उसका जो door था वो खुल गया. So, this paragraph means. Sorry, let's read the next paragraph. We enter. Okay. We enter a half-built shack. In one part of it, thatched with dead grass, is a firewood stove over which hits a large vessel of sizzling spinach leaves on the ground in large aluminium platters. Are more chopped. So platters means a large plates. Are more chopped. Chopped means very finely chopped, very finely cut. Vegetables and frail young woman. Frail matlab very thin, very weak. Okay. Is cooking the evening meal for the whole family. Through eyes filled with smoke, she smiles. She is wife of Mukesh's elder brother, not much older in years. She has begun to command respect as the Bahu, the daughter-in-law of the house, already in charge of three men, her husband Mukesh and their father. Okay, so this paragraph also have lot of difficult meanings. Like, let's read it again. For what I feel, we should read this paragraph again. Okay, we enter a half-built shack. Shack means a roughly built hut. ओके, बहुत ही टेम्प्रेरी सी हट. इन वन पार्ट ऑफ इट थैच्ड विद डेड ग्रास. थैच्ड मीन्स कवर्ड विद ड्राई ग्रास. ओके, डेड ग्रास मीन्स ड्राई ग्रास. ओके, इज अ फायरवुड स्टोव ओवर विच सिट्स अ लार्ज वेसल ऑफ सिजलिंग स्पैनिश लीव्स. ठीक, वेसल मीन्स अ कंटेनर फॉर कुकिंग फूड. जो जहाँ जो कुकिंग कुक करने के लिए जो कंटेनर रखा जाता है स्टोव पर,
चूल्हे पर उसको बोलते हैं वेसल. सिजलिंग मीन्स मेकिंग हिजिंग साउंड वाइल फ्राइंग और कुकिंग. जो साउंड नहीं क्रिएट करता कुकिंग या फिर फ्राइंग करते टाइम, दैट इज नोन एज सिजलिंग. ऑन द ग्राउंड इन लार्ज एल्यूमिनियम प्लेटर्स, प्लेटर्स मीन्स अ लार्ज प्लेट, आर मोर चॉप्ड वेजिटेबल्स. चॉप्ड मीन्स फाइनली थिन कट वेजिटेबल्स. अ फ्रेल यंग वुमेन, फ्रेल मीन्स अ वेरी थिन एंड वीक वुमेन, इज looking the evening cooking the evening meal for the whole family through eyes filled with smoke. She smiles. Filled with smoke means her eyes are filled with smoke coming out of the stove. Okay, and she is wife of Mukesh's elder brother, but not much older in years. She has begun to command respect. Command respect means she is worthy, and so she is respected. Okay. As Bahu, the daughter-in-law of the house, although in charge of three men, her husband, Mukesh, and their father. So what this means, so the house where Mukesh lived was partially constructed hut. So ये जो paragraph है ये describe कर रहा है कि उसका घर कैसा था, मुकेश का घर कैसा था जहाँ पर writer गई थी. तो जो वो घर था वो partially constructed था, मतलब temporarily hut थी वो. और एक corner में चूल्हा जल रहा था, firewood stove made with dead grass. सो इन देर वॉज अ फायरवुड स्टोव मेड विद डेड ग्रास, मतलब ड्राई ग्रास से वो बना हुआ था. अ वेसल विद स्पैनिच लीव्स वॉज केप्ट ऑन इट, और एक वेसल थी जिसके अंदर बहुत सारी पालक की जो लीव्स थी वो अंदर थी, और वो खाना बन रहा था एक्चुअली इवनिंग का. ऑन द ग्राउंड देर वर मोर प्लेट्स विद चॉप्ड वेजिटेबल्स इन देम, और ग्राउंड पर और बहुत सारी प्लेट्स रखी हुई थी जिसके अंदर चॉप्ड फाइनली कट वेजिटेबल्स रखी हुई थी. एंड कौन कौन था वहाँ पे, देर वॉज अ यंग वुमेन हु वॉज कुकिंग द मील फॉर द फैमिली. वो कौन थी, वो मुकेश के बड़े भाई की वाइफ थी. आईज वर फुल ऑफ स्मोक एमेंटिंग फ्रॉम द स्टोव, सो जो स्टोव से धुआं निकल रहा था उसकी वजह से उसकी जो आँखें थी वो बहुत ज़्यादा स्मोक से भर गई थी. बट शी वॉज स्टिल चेयरफुल, बट फिर भी वो बहुत चेयरफुल थी. उसने स्माइल किया टू सी द राइटर, एंड शी वॉज वेरी यंग एंड वेरी थिन, बहुत वीक हो गई थी काम करते करते. एंड शी वॉज वाइफ ऑफ मुकेश एल्डर ब्रदर, ऑल्दो शी वॉज नॉट मच ओल्डर देन मुकेश, बहुत बड़ी नहीं थी वो, बहुत छोटी नहीं थी वो मुकेश से. दिस मीन्स कि उसकी शादी बहुत जल्दी हो गई थी. एंड शी वॉज वेरी रिस्पॉन्सिबल वो पर्सन, एंड इसीलिए वो वर्दी थी. शी डिजर्व्स टू गेट रिस्पेक्ट फ्रॉम द फैमिली एज अ डॉटर इन लॉ, एज अ बहू ऑफ द फैमिली. सो वो थ्री मैन की वो टेक केयर करती थी, उसके खुद के हस्बैंड की, मुकेश की, और अपने फादर इन लॉ की. ओके सो ओके सो I am going to end this video here. I'll explain you the further part of the chapter in the next video. I want you to go through the chapter once and learn the word meanings and difficult words. There are so many word meanings and difficult words. I want you to read it. Okay, thank you.